हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दास ऑटोमोटिव। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए इस न्यूली लॉन्च्ड पल्सर N160 के अंदर क्या क्या नया चेंजेस देखने को मिल जाता है, साथ ही इस बाइक का प्राइस कितना इंक्रीज़ हुआ है एंड इसके अंदर आपको क्या माइलेज देखने को मिल जाता है, फीचर्स क्या ऐड हुआ है, टॉप स्पीड कितनी तक जाती है, वो सारा चीज़ मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। दोस्तों, कलर वेरिएंट की बात करूँ तो यहाँ पर बजाज ने सिर्फ एक ही कलर को इंट्रोड्यूस किया है, यहाँ पर ब्रुकलिन ब्लैक कलर जो आप देख रहे हो। शायद इन फ्यूचर धीरे धीरे करके व्हाइट एंड पोलर स्काई कलर को भी शोरूम पे अवेलेबल हो जाएगा। पहले इसके अंदर क्या क्या नया चेंजेस देखने को मिल जाता है वो देख लेते हैं एक एक करके। हर बार की तरह इस बार भी चाबी से ही शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो चाबी के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करा कंपनी ने, वही पहले जैसा ही चाबी अभी भी इसके अंदर मिल रहा है। और भाई सबसे जो बड़ा अपडेट आया है इस बाइक के अंदर वो है इसका फ्रंट सस्पेंशन के अंदर। यहाँ पर अब आपको अपसाइड डाउन फॉक्स देखने को मिल जाएगी जो 35 mm डायमीटर वाली आता है। और भाई इसका कलर एकदम लाइट गोल्डन कलर रखा है। सस्पेंशन की दोनों तरफ आपको रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाएगी और नीचे यहाँ पर एंडुरेंस का ब्रांडिंग भी दिख जाएगी। मतलब ये सस्पेंशन एंडुरेंस कंपनी की तरफ से आती है। और भाई दूसरा जो अपडेट आया है इसका फ्रंट मडगार्ड के अंदर। मडगार्ड का फ्रंट वाला जो ये आप पोर्शन देख रहे हो ये थोड़ा सा लंबी हो चुकी है पहले से, बाकी स्टिकरिंग पहले की तरह अभी भी सेम मिल रहा है। अगर दोस्तों इसका साइड में देखोगे तो यहाँ पर देख सकते हो इस टैंक काउल के ऊपर में अब N160 बड़ी बड़ी लेटर में देखने को मिल जाती है। और ये N160 लेटर का आउटलाइन रेड कलर में होने से काफ़ी बढ़िया लग रही है इस ब्लैक कलर के ऊपर। यहाँ पर रेड एंड व्हाइट कलर का स्टिकरिंग दिख जाएगी। दोस्तों, अब आप लोगों को मैं इसका तीसरा बड़ा बदलाव दिखाता हूँ। ये देखिए, अब इसके अंदर आपको LED में टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाएगी जो बहुत लोगों की डिमांड थी। और ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबल भी है और कह सकते हो सेमी फ्लेक्सिबल टाइप का है। बाकी जो मेन बड़ा बदलाव आया है वो इसके इंजन में। यहाँ पर अब आपको रेडिएटर वगैरह देखने को नहीं मिलेगी। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो रेडिएटर हट चुका है, क्योंकि अब इस इंजन में ऑयल कूल्ड इंजन को हटाकर पूरी तरह से ये अब एयर कूल्ड इंजन हो चुका है। बाकी चलाने में कोई भी डिफरेंस आपको फील नहीं होगी, क्योंकि क्यूबिक कैपेसिटी इसके अंदर आपको सेम ही मिल रहा है और पावर फिगर्स भी सेम रखा गया है। बाकी इसमें आपको वही पहले जैसा ही 164.82 सीसी का इंजन मिलता है जो मैक्सिमम पावर निकलती है 16 PS की एंड 14.65 न्यूटन का टॉर्क देता है 6750 RPM पर। बाकी पहले से इसके अंदर DTSI इंजन हट चुका था, वही 2 वाल्व वाला इंजन अभी भी मिल रहा है। उसके साथ साथ सेगमेंट फास्ट डुअल चैनल ABS आपको मिल जाता है इस बाइक के अंदर। और इस बाइक का ब्रेकिंग काफ़ी तगड़ा मिल जाता है। और लास्ट जो बड़ा अपडेट आया है इस बाइक के अंदर वो है इसका मीटर कंसोल के अंदर। कुछ दिन पहले तो इस बाइक के अंदर फुल्ली डिजिटल मीटर दे दिया था, लेकिन अब इसके अंदर GPS एंड टर्न बाय टर्न नेविगेशन दे दिया है। बाकी इसका पूरा डिटेल्स मैं आप लोगों को बाद में दिखाता हूँ। पहले फ्रंट में क्या कुछ मिलता है कि नहीं वो देख लेते हैं। यहाँ पर पहले की तरह ही काफ़ी ब्राइट LED में DRL मिल जाता है और सेंटर में बाई फंक्शनल LED प्रोजेक्टर हेडलाइट मिल जाती है। बाकी इस हेडलाइट को ऑफ ऑन करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर एक स्विच मिल जाता है इंजन किल स्विच के नीचे। ये आपको पहले की तरह भी अभी भी मिल रहा है, जो कि अब यहाँ पर देख सकते हो ये ऑन हो चुका है। और अगर ऑन करके इसका हाई बीम, लो बीम एंड पास लाइट को ऑपरेट करना चाहते हो तो इस स्विच की मदद से यहाँ पर कर सकते हो। ये हाई बीम है और ये लो बीम है। अब इसके इंजन को ऑफ करते हैं। तो ये था दोस्तों इसका हेडलाइट का सेटअप। कोई भी चेंजेस इसके अंदर नहीं करा है कंपनी ने। यहाँ पर रेड एंड व्हाइट कलर का स्टिकरिंग। बाकी फ्रंट डिस्क आपको इसके अंदर वही पहले की तरह ही 300 mm डायमीटर का डिस्क मिल जाता है। और ब्रेकिंग कैलिपर्स आपको यहाँ पर ग्रीमेका कंपनी की तरफ से मिल जाता है। और फ्रंट टायर वही 100/80 17 इंचेस का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। इंजन स्पेसिफिकेशन तो पहले ही आप लोगों को बता दिया हूँ। और भाई इसका इंजन काउल ग्लॉसी ब्लैक कलर के अंदर फाइबर बॉडी में देखने को मिलता है। उसके साथ साथ इसके अंदर आपको सिंगल हॉर्न देखने को मिल जाता है। बाकी इस बाइक का फ्यूल टैंक कैपेसिटी वही 14 लीटर्स का मिल जाता है। और माइलेज आप इस बाइक से एज यूजुअल 45 से 48 kmpl आराम से निकल पाओगे। और भाई इसका माइलेज की वजह से ये बाइक इतनी ज़्यादा बिकती है। तो इस मीटर कंसोल के अंदर आपको क्या कुछ मिल जाता है सब कुछ बारीकी में जान लेते हैं। दोस्तों, इस मीटर कंसोल में अब आपको GPS इनबिल्ट हो चुका है एंड साथ ही टर्न बाय टर्न नेविगेशन अब इसके अंदर मिल जाती है। मतलब वही आपका N250 वाला मीटर कंसोल अब इसमें मिल जाता है। साथ ही इसमें आपको 3 मोड मिल जाता है, रेन, रोड एंड ऑफ रोड। मतलब ऑफ रोड के अंदर पीछे वाला ABS ऑफ हो जाता है। आप खुद से इसका ABS ऑफ ऑन नहीं कर पाओगे। खाली इसमें आपको N250 की तरह ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम नहीं मिलेगी। बाकी उसको छोड़कर सब कुछ आपको इसके अंदर सेम टू सेम मिल जाता है। यहाँ पर मिलता है गियर शिफ्ट इंडिकेटर, ऊपर में यहाँ पर टैकोमीटर, यहाँ पर लास्ट 4 डिजिट चैसिस नंबर दिया है। यही चैसिस नंबर आपका फ़ोन में ऐप में देना पड़ेगा, उसके बाद ये ब्लूटूथ से कनेक्ट होता है। नीचे मिलता है एवरेज फ्यूल इकोनॉमी ट्रिप A का। और इसको ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर आपको एक मेनू बटन मिलता है। इसको प्रेस करके एवरेज फ्यूल इकोनॉमी, डिस्टेंस टू एम्प्टी, मोड, ये सब कुछ चेंज कर पाओगे। अलग से इस मीटर कंसोल के आसपास कोई भी स्विचेस नहीं दिया है। यहाँ पर मिलेगा न्यूट्रल का सिग्नल, लो ऑयल इंडिकेटर, इस तरफ इंजन मेल फंक्शन, ABS और ऊपर टर्न सिग्नल देखने को मिल जाता है। बाकी इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करके कॉल अलर्ट, SMS अलर्ट, फ़ोन का बैटरी लेवल, ये सारा चीज़ आप यहाँ से देख पाओगे।
हैंडल बार आपको वही पहले जैसा ही मिलता है, सिंगल पाइप वाली। बाकी स्विचेस तो पहले अपडेट के अंदर ही चेंज कर दिया गया था। यहाँ पर 5 स्विच, साथ में हाई बीम, लो बीम, मेनू बटन, इंडिकेटर एंड नीचे हॉर्न का बटन मिलता है। और इस तरफ इंजन किल स्विच, नीचे हेडलाइट ऑन ऑफ का स्विच एंड सेल्फ स्टार्ट का बटन, यही सारा स्विचेस मिलता है। यहाँ पर पहले की तरह USB चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। साइड काउल के ऊपर पल्सर का डार्क क्रोम के अंदर बैजिंग देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों अब इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लेते हैं। जैसे कि आप लोगों ने सुन लिया, एग्जॉस्ट नोट में कोई भी बदलाव नहीं आया है। वही थंब, वही बेस इसमें आपको सुनने को मिल जाएगी जैसे पहले मिलता था। काफ़ी बढ़िया फिट एंड फिनिश के साथ राइडर फुट पैक मिलता है। रियर ब्रेक लीवर, पिलियन फुट पैक ब्लैक कलर में मिलता है। भाई एक बात बोलना पड़ेगा, बजाज ने इस बाइक के अंदर हर एक पार्ट्स अच्छी क्वालिटी दिया है। यहाँ पर आपका रियर ब्रेक फ्लूइड, बाकी चैसिस तो सेम मिलती ही है, वही आपका बॉक्स कटिंग स्विंग आर्म मिल जाता है। और पीछे आपको 230 mm का डिस्क देखने को मिल जाता है। और ये है आपका RLP सेंसर, मतलब रियर लिफ्ट ऑफ प्रोटेक्शन। ये बेसिकली काम क्या करता है, अगर आप हाई स्पीड में फ्रंट ब्रेक जोर से प्रेस करते हो तो आपका पीछे वाला टायर उछल जाता है, तो उससे ये बचाती है। और इस टायर हैगर का क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, पूरा हार्ड फाइबर के साथ ये मिलता है। और पीछे आपको पहले की तरह ही 130/70 17 इंचेस का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। और रियर सस्पेंशन मोनोशॉक विथ नाइट्रॉक्स मिल जाता है, जो कि एडजस्टेबल है। और यहाँ पर स्मार्ट फ्लैप का क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। और दोस्तों उसके साथ साथ आप लोगों को इसका पीछे का टेल लाइट दिखाऊं तो यहाँ पर देख सकते हो वही क्रिस्टल लाइन LED में टेल लाइट मिल जाता है। LED ब्लिंकर्स, नंबर प्लेट लाइट LED में मिल जाता है। ये सिर्फ इंजन ऑन होने पर जलती है। यहाँ पर रिफ्लेक्टर, नीचे नंबर प्लेट लगाने की जगह, और इसका टेल लाइट ही कुछ इस तरीके से मिल जाता है। यहाँ पर ब्लैक कलर में ग्रैब रेल मिलता है। और भाई इस बाइक का सीटिंग कंफर्ट के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करा है, वो स्प्लिट टाइप सीट्स देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर पल्सर का 3D बैजिंग देख सकते हो। सीट काउल में यहाँ पर N160 का स्टिकरिंग दिख जाएगी। नीचे की तरफ आपको कंपनी फिटेड साड़ी गार्ड मिल जाता है। यहाँ पर होगा आपका टायर प्रेशर इन्फॉर्मेशन, साथ ही साइड स्टैंड के अंदर इंजन कट ऑफ सेंसर मिल जाता है और डबल स्टैंड भी दिया है। और भाई इस बाइक में 5 स्पीड का गियर बॉक्स मिल जाता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, 1 डाउन 4 अप। तो दोस्तों अब इसका प्राइस कितना इंक्रीज़ हुआ है वो जान लेते हैं। इस बाइक का एक शोरूम प्राइस है 1,39,635 रुपीज़, और वेस्ट बंगाल में कोलकाता के अंदर इसका ऑन रोड प्राइस है 1,71,000 रुपीज़। तो भाई देख सकते हो लगभग 7,000 तक का प्राइस इसमें इंक्रीज़ हुआ है। और इस बाइक का वेट भी 2 kg कम हो चुका है। अभी इसका कर्व वेट है 152 kg। तो दोस्तों देखिए, इस बाइक के बारे में आप लोगों को सब कुछ बता दिया। और अगर आपका राय है ऑयल कूलिंग होने चाहिए कि नहीं, या फिर एयर कूलिंग में ही खुश हो, ओवरऑल देखोगे तो इस बाइक का पैकेज काफ़ी अच्छा है। माइलेज काफ़ी शानदार मिल जाता है, ब्रेकिंग तो ज़बरदस्त है ही, ब्लूटूथ भी आ चुका है, USD भी डाल दिया है, इससे हैंडलिंग भी काफ़ी बेहतर हो चुका है पहले से। तो देर किस बात की, जाइए फटाफट शोरूम पे जाकर टेस्ट ड्राइव लीजिए। शोरूम का सारा डिटेल्स एंड कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था 2024 बजाज पल्सर N160 का एक डिटेल रिव्यू। बाकी आप लोगों का क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक मार देना, चैनल पे नए है तो डू सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।